हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा एलजी ऑटोमेटिक जो वॉशिंग मशीन है। मेरे पास एलजी का ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है, उसका फंक्शन के बारे में बताऊंगा कि उसको हम कैसे स्टार्ट करें, उसका ऑपरेशन कैसे करें, वाटर सेलेक्ट कैसे करना है, कैसे स्टार्ट करना है। अगर आप चैनल में मेरे नए हैं तो आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मेरे आगे के वीडियोज़ भी आपको मिलते रहें। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले क्या करना है आपको, वाटर कनेक्शन इसका जो बैक साइड पे रहता है, ये आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, मेरे एलजी का वॉशिंग मशीन है। ये पीछे इसका जो वाटर कनेक्शन है, इसको आप कनेक्शन को ऑन कर लीजिए। पानी का सोर्स, फिर बिजली इसका जो है इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन है उसको आप ऑन कर लीजिए। फिर इसमें आप देख रहे हैं ये आपका ऑटो ऑफ वाला है, इसको आपको ऑन करना है। इसके बाद आपको यहाँ से वाटर लेवल सेलेक्ट करना है। आप जिसमें भी वाटर लेवल पे सेलेक्ट करना चाहें, कपड़े आप अपने अकॉर्डिंगली जो भी करना चाहें, वॉश करना चाहें, उसको सेलेक्ट कर लीजिए। अगर आप क्या जो वॉशिंग मशीन में कम कपड़े हैं तो स्मॉल, अगर बहुत ज़्यादा कपड़े हैं तो एक्सेल। डिटर्जेंट आप उसके अकॉर्डिंगली डाल सकते हैं। आप ट्रे में भी डाल सकते हैं डिटर्जेंट, आप बाहर भी डिटर्जेंट डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और प्रोसेस में आपका ये 4 प्रोसेस दी हुई है: स्पिन, रिंस, वॉश, टर्बो। नॉर्मल जो आप कपड़े का जो धुलाई करते हैं वॉशिंग मशीन के लिए, उसमें 3 सेलेक्ट होते हैं: स्पिन, रिंस और वॉश। तो ये आपको 3 एलईडी जो यहाँ पे ग्लो करते हुए दिखाई देगा। और जो आप वाटर लेवल सेलेक्ट करेंगे उसके अकॉर्डिंगली यहाँ पर आपका एलईडी ग्लो कर रहा है। बस फ्रेंड्स, आपको इसमें वाटर लेवल सेलेक्ट करना है और ये स्टार्ट बटन दबाना है। ये आपका प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। और जैसे जो प्रोसेस आपका चल रहा है उसमें आपका ब्लिंक करेगा, और जो प्रोसेस अभी स्टार्ट नहीं हुआ है उसमें एलईडी ग्लो कर रहा है। जैसे जैसे प्रोसेस ख़त्म होते जाएगा ये लाइट बंद होती जाएगी, और जब पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा तो सब लाइट ऑफ हो जाएगी और आपका सिस्टम, ये वॉशिंग मशीन ऑफ हो जाएगा। तो इस तरह से आपका ऑटोमेटिक मोड में कपड़ा पूरा धुलाई भी हो जाएगा, और ये आपका स्पिन मोड में कपड़ा ड्राई करने का भी काम करेगा। तो ये था फ्रेंड्स, ये एलजी के ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन का ऑपरेशन कैसे करना है, इसको यूज़। और भी आपको कुछ जानकारी चाहिए होगी तो कमेंट बॉक्स में आप लिख के जानकारी ले सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स फॉर वॉचिंग वीडियो।